राजसमंद के अमित से खबर। सांस्कृतिक मेले में उमड़ा सैलाब, तीसरे दिन रही मेले में खासी भीड़। भजन सम्राट छोटू सिंह रावण व आशा वैष्णव ने दी प्रस्तुतियां। डॉलर चक्री सहित जमकर की खरीदारी। राजसमंद जिले का नगर पालिका द्वारा आयोजित 5 दिवसीय वार्षिक भरने वाला सबसे बड़ा एकमात्र विशाल सांस्कृतिक व पशु मेले के तीसरे दिन रात्रि को विशाल भजन संध्या का आयोजन किया गया, जिसमें प्रसिद्ध भजन सम्राट छोटू सिंह रावण व भजन गायक आशा वैष्णव द्वारा शानदार भजनों की प्रस्तुति दी, जिस पर दर्शक झूम उठे। चेयरमैन कैलाश मेवाड़ा, भाजपा नगर अध्यक्ष राजेश पालीवाल मौजूद रहे। मेले में तीसरे दिन लोगों की भीड़ उमड़ी। मेले में लगे डॉलर चक्री में झूलने का आनंद लिया तो महिलाओं ने जमकर खरीदारी की। मेले में थानाधिकारी सुरेंद्र सिंह शक्ता वक्त जाब्ते के साथ कानून व्यवस्था संभाले रखी। आपको लगेगी सुंदर झांकी अगर जाने वाले आपने सुना होगा, देख लो मैं 4 पंक्तियां हिंदी जिनको लगेगी